नमस्कार दोस्तों। आज ये टीवी बोर्ड में देखेंगे, ये पूरा डेड टीवी है। यहाँ पे करंट नहीं पहुँच रहा है, तो इसके लिए हम लोग चेक करेंगे। ठीक है, तो पहले तो मैं पावर स्विच ऑन किया हूँ और मेन लीड को पहले चेक कर लेते हैं। देखिए मीटर में मेन लीड एक साइड ओके बता रहा है, दूसरा साइड भी चेक करते हैं, दूसरा साइड भी ओके बता रहा है। अब फ्यूज को चेक करते हैं। जबकि मेन लीड ओके है तो यहाँ तक तो करंट पहुँच रहा है। तो अभी फ्यूज को देखते हैं, फ्यूज भी ओके बता रहा है। ठीक है, तो हमारा लाइन फिल्टर कोयल को देखते हैं। ये नहीं बता रहा है, ये नहीं बता रहा है, एक कोयल उड़ गया है। तो एक कोयल उड़ गया है या फ्यूज उड़ गया है, इसका मतलब कहीं पे भी शॉर्ट होगा। तो शॉर्ट कहाँ कहाँ हो सकता है, हम लोग पहले डायोड को चेक कर लेते हैं। ये रेक्टिफायर है, ये डायोड शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, ये ट्रांजिस्टर भी शॉर्ट बता रहा है। ये भी शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, तो हम लोग पहले ये ट्रांजिस्टर को एसएमपीएस का स्विचिंग ट्रांजिस्टर को निकालते हैं। ठीक है, ये भी शॉर्ट बता रहा है। ये निकाल दिया, इसको मैं चेक करता हूँ। देखिए कंटिन्यूटी बता रहा है, सभी पिनों में कंटिन्यूटी बता रहा है। ये पूरा शॉर्ट है। ये 3807 है, इसको देखते हैं। ये भी शॉर्ट बता रहा है। ठीक है, ये बेस और कलेक्टर में शॉर्ट बता रहा है, मीटर में नहीं बता रहा है। ठीक है, कलेक्टर और बेस शॉर्ट है ये। ठीक है, ये दोनों शॉर्ट है। अभी कोयल को निकाल देते हैं, ये तो उड़ा हुआ है। दो डायोड शॉर्ट बता रहा था, इसको भी चेक कर लेते हैं।
दोनों डायोड भी शॉर्ट है, तो उसको भी हम लोग निकाल देंगे। एक कॉइल को भी निकाल लेते हैं। ये निकल गया है। इसको कंटिन्यूटी चेक करके दिखाता हूँ। नहीं बता रहा है, इधर भी नहीं बता रहा है, देख रहे हो। और देखने से भी पता चल रहा है कि ये उड़ गया है, चल गया है कॉइल। ठीक है, इसको भी बदलेंगे और दो डायोड को भी निकाल लेंगे। अब निकालने के बाद दो डायोड की जगह पे चेक कर लेते हैं। शॉर्टिंग नहीं है। अगर यहाँ शॉर्टिंग बताता तो ये पीएफ भी शॉर्ट रहता। ठीक है, अब डायोड को दिखा देता हूँ, शॉर्ट बता रहा है। ये हम लोग 3807 डालेंगे और ये 1803 डालेंगे।
ठीक है, दोनों लगा दिया हूँ। पहले सोल्डिंग कर लेते हैं। ठीक है, अभी 2 डायोड और कॉइल लगाएंगे। एक कॉइल लगाएंगे, देखिए इसमें कंटिन्यूटी बताएगा। देखिए, ठीक है, तो एक कॉइल को डालेंगे। अब 2 डायोड निकाले हैं, 2 डायोड नया डालेंगे। डायोड को चेक करके बता देता हूँ। देखिए, रीडिंग बता रहा है। ठीक है, एक साइड बता रहा है कि ठीक है। और दूसरा डायोड को भी देख लेते हैं। ठीक है, तो ये दोनों डायोड को डालेंगे। डायोड सही तरीके से डाले, उल्टा हो जाएगा तो शॉर्ट हो जाएगा। ठीक है,
दोनों डाइट डाल दिया हूँ, अब सोल्डरिंग करेंगे। ठीक है, सोल्डरिंग हो गया। अब शॉर्टिंग थोड़ा चेक करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पे भी कंटिन्यूटी बता रहा है कॉइल भी। ठीक है, अब क्या करेंगे, चेक करने से पहले फ्यूज को ओपन कर लेते हैं, क्योंकि डायरेक्ट हम लोग करंट में लगाएंगे और कुछ फॉल्ट रहेगा, शॉर्ट फॉल्ट रहेगा तो फिर ज़्यादा खराब होने का आशंका रहता है। तो फ्यूज की जगह पे सीरीज बल्ब डालेंगे। ठीक है, देखिए फ्यूज जहाँ लगा है वहाँ का 2 पॉइंट में बल्ब का दोनों वायर डाल दे रहा हूँ। ठीक है, अब टेस्ट के लिए तैयार हो गया है। अभी मैं डीसी रेंज में मीटर में रख दिया। अब कोड डाल देते हैं ग्राउंड में और इसका। ठीक है, फिर पावर कोड लगा के देखेंगे। अभी तक ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं बता रहा है। अब फ्यूज लगाएंगे और टीवी को चालू करके देखेंगे। फ्यूज डाल दिया, अब चालू करेंगे। मीटर में देखिए वोल्टेज यहाँ पे 110 वोल्ट आएगा, 120 वोल्ट आ रहा है। ट्यूनर में चेक कर लेते हैं 5 वोल्ट। टीवी चालू है। अब स्क्रीन में देख लेते हैं चालू हुआ है कि नहीं टीवी। ठीक है, ठीक है, टीवी स्क्रीन में चालू हो गया है, वेलकम लिखा आ रहा है। ठीक है, मतलब टीवी चालू हो गया। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।